नमस्कार साथियों, मैं प्रभात वालिया आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम एक जरूरी सूचना लेकर हाजिर हुए हैं। सूचना ये है कि राजस्थान हाई कोर्ट ने सिस्टम असिस्टेंट के लिए जो नोटिस निकाला है उसके बारे में आज हम बातचीत करने वाले हैं। साथ में आप थंबनेल देख रहे हैं, सूचना साइक का हमारा कामयाबी बैच स्टार्ट हो रहा है। उस कामयाबी बैच के बारे में भी इस सेशन में हम लोग बातचीत करने वाले हैं। ठीक है मेरी बात? चलिए देखिए, चर्चा कर रहे हैं और आपको कुछ चीजें समझाकर सेशन को बढ़ाएंगे। देखिएगा, कल शाम को यानी 2 तारीख को हाई कोर्ट ने एक नोटिस निकाल दिया। मैं ये कह रहा हूं कि इस नोटिस का अर्थ ये है कि कुछ विद्यार्थियों को एग्जाम करवाने के बाद यानी उनका टाइपिंग का एग्जाम होने के बाद भी हाई कोर्ट ने उन्हें डिबार्ट कर दिया, उन्हें बाहर कर दिया है। कुछ व्यक्ति ऐसे थे जो फेल हो गए, टाइपिंग का टेस्ट हो गया, उसके बाद भी उनको आमंत्रित किया है कि आप आइए और टाइपिंग टेस्ट दीजिए, आप सिलेक्शन के लिए तैयार हैं। यानी मेरे कहने का मतलब भगवान के घर देर है अंधेर नहीं है। इस नोटिस का अर्थ क्या है, जितना मैं समझ पाया हूं, जितना मेरे विवेक से मैं आपको बता सकता हूं, बताने और समझाने की कोशिश कर रहा हूं। नोटिस में हाई कोर्ट क्या कह रहा है आप देख लीजिएगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस आया है 2/6/2024 को, और हाई कोर्ट ये कह रहा है कि हमने 19/3 को एक रिजल्ट डिक्लेयर किया था। उस रिजल्ट में इन और स्टूडेंट को जोड़ना है। उनके लिए इन्होंने ये कहा है कि सिस्टम असिस्टेंट में रिप्रेजेंट ऑफ द कैंडिडेट रोल नंबर, ये कुछ रोल नंबर है, नंबर ऑफ कैंडिडेट देखो 1 2 3 4 5 इज पब्लिश अमेजिंग लिस्ट ऑफ रोल नंबर फाउंड क्वालिफाइड फॉर टाइपिंग ऑन टेस्ट कंप्यूटर। ये 1 2 3 4 5 बच्चे क्वालिफाई पाए गए हैं इस टेस्ट के लिए, यानी इन 5 और बच्चों का अब टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। अब क्या कह रहा है, ये नीचे और रोल नंबर दिए हैं, कैंडिडेट ब्रिंग रोल नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 यानी लगभग 23 24 25 बच्चों को ये और टाइपिंग टेस्ट के लिए आमंत्रित करने वाले हैं। इसका मतलब सीधा सा ये हुआ कि सिस्टम असिस्टेंट का जो अब रिजल्ट आने वाला था वो थोड़ा लेट हो जाएगा, क्योंकि इन बच्चों का टेस्ट होगा, इन बच्चों का रिजल्ट आएगा, उसके बाद ही बाकी सिस्टम असिस्टेंट के स्टूडेंट का परिणाम आएगा। तो सिस्टम असिस्टेंट के परिणाम में अब समय लगने वाला है। साथ के साथ ये नए बच्चों का टाइपिंग और एफिशिएंसी का टेस्ट दोबारा होगा। एक और काम इन्होंने किया है, जो एससी कैटेगरी की और स्पेशल वुमेन की जो कैटेगरी थी जिसमें मेरिट 62 रहा था, अब वो 62 नहीं होकर 64 हो गया, इन 2 नंबर मेरिट बढ़ गया। ये 23-24 यानी 25 बच्चे इंक्लूड हुए हैं जो टाइपिंग टेस्ट और एफिशिएंसी का टेस्ट देंगे, और कुछ बच्चे जो टेस्ट दे चुके थे उनको क्वालिफाई की जगह नोट क्वालिफाई कर दिया गया है। कैंडिडेट ब्रिंग रोल नंबर ये वाले आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम लिस्ट ऑफ कैंडिडेट डिक्लेयर प्रोविजनली क्वालिफाइड इन अपेयरिंग टाइपिंग टेस्ट। यानी इन बच्चों को जो 8 10 12 बच्चे दिए हुए, इन बच्चों को टाइपिंग टेस्ट से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, यानी ये पहले पास थे अब क्या हो गए हैं फेल। इस नोटिस की 3 मुख्य बातें हैं। पहली मुख्य बात है कि एससी वुमेन की जो कैटेगरी लिस्ट थी जो 62 रही थी वो 64 मेरिट बन गई है, प्लस कुछ नए स्टूडेंट ऐड हुए हैं 25 एक बच्चे जिनका एग्जाम लगेगा, और कुछ पुराने बच्चे जो टेस्ट दे चुके थे उन्हें बाहर कर दिया गया है। इन बच्चों का टाइपिंग का जो शेड्यूल है वो जल्द ही ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। यानी दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हाई कोर्ट खुद ब खुद अपने आप में एक बहुत बड़ी संस्था है, उस पर सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है, वो अपनी मर्जी से सारा काम करता है। देखो, कुछ कैंडिडेट को टाइपिंग कराने के बाद ही रिजल्ट से बाहर कर दिया, कुछ बच्चे टाइपिंग टेस्ट भी नहीं दे पाए थे, उन्हें अंदर कर दिया है।
एक कैटेगरी की मेरिट जो 62 थी उसे 64 कर दिया गया है। ये लगभग सारी चीजें राजस्थान के इतिहास में पहली बार हो रही है और हाईकोर्ट को चैलेंज करने के लिए कोई संस्था मुझे नहीं लगता है बनी है। या हाईकोर्ट में आप जाएंगे डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट आप नहीं पहुंच सकते, तो ये हाईकोर्ट का जो निर्णय है सर्वोपरि आपको मानना होगा। इनमें से कोई अगर इन रोल नंबर वाला स्टूडेंट है तो एक बार मुझसे संपर्क करें। इन रोल नंबर वाला कोई स्टूडेंट है और चाहता है कि टाइपिंग और एफिशिएंसी में मेरा एक भी नंबर नहीं कटे, तो एकलव्य कंप्यूटर में उन सभी का स्वागत है। ठीक है मेरी बात। और एक जरूरी सूचना, वैसे इसका सेपरेट मैं वीडियो बनाने वाला था पर मुझे साथ के साथ मौका मिल गया तो मैं यही बता देता हूं। दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर ने सूचना सहायक का एग्जाम लिया था। जनवरी में ये एग्जाम हो गया था। आचार संहिता की वजह से इसका रिजल्ट नहीं आ पाया था। दोस्तों, कामयाबी बैच स्टार्ट कर रहा हूं, यानी निश्चित सफलता के लिए एग्जाम तक ये बैच आपका रहने वाला है, जो हम लोग बुधवार 5 जून को स्टार्ट कर रहे हैं। टाइमिंग इसका रहने वाला है 8 से 12। ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे नंबर 8955189552 पर बात कर सकते हैं। एक और जरूरी सूचना जिसके बारे में हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, दोस्तों ये जो बैच हम स्टार्ट कर रहे हैं इसमें जो सीट है वो लिमिटेड सीट है। क्या सीट है? लिमिटेड। इस लिमिटेड सीट वाले बैच की अगर हम बात करें तो इसकी फीस हम लोगों ने रखी है 7,000 रुपए। फीस कितनी रखी है तो आप सिंपल भाषा में कहेंगे इसकी जो फीस रही है वो 7,000 रुपए है। एग्जाम तक की डेली 4 घंटे क्वालिफाई की मेरी जिम्मेवारी, सारी चीजें मेरे पे छोड़नी है। टाइमिंग क्या रहने वाला है? सुबह 8 से 12 का रहने वाला है। 4 घंटे रेगुलर आपकी प्रैक्टिस होगी, अलग अलग सॉफ्टवेयर पर, अलग अलग कीबोर्ड पर। जो एकलव्य के पुराने स्टूडेंट है उन्हें बहुत अच्छे से पता है। जो एकलव्य कभी नहीं आए हैं, अगर घर बैठे और इंतजार कर रहे हैं कि मेरा क्या होगा, तो आ जाइए। और दोस्तों, आज इस हाईकोर्ट के नोटिस से ये बात भी पता चली है कि इंतजार करने वाले रिजल्ट के बाद भी कुछ ना कुछ प्राप्त कर लेते हैं। नहीं, मेहनत करने वाले रिजल्ट के बाद भी अपेयर हो जाते हैं। तो दोस्तों, विश्वास रखें अपने आप पर, मेहनत शुरू करें। मेहनत ही सफलता की कुंजी है। मैं प्रभात वालिया आपको एकलव्य कोचिंग में टाइपिंग के लिए, स्किल टेस्ट के लिए आमंत्रित कर रहा हूं। एग्जाम जैसा माहौल उपलब्ध कराने की कोशिश करूंगा। टाइपिंग में एक्यूरेसी के साथ काम करने, स्पीड के साथ काम करने, प्लस एग्जाम जैसे माहौल में रहने की सुविधा देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, निश्चित रूप से आप जब एकलव्य में आएंगे तो आप एग्जाम जैसा फील करेंगे। वास्तव में टाइपिंग मेहनत का गेम नहीं है, टाइपिंग साथ के साथ कॉन्फिडेंस का गेम है। टाइपिंग में आपका ट्रेनर कैसा है, आप किस हिसाब से टाइपिंग करते, उसका भी बेहद रोल होता है। हाई कोर्ट में जिनकी स्पीड 50 आ रही थी, सिस्टम असिस्टेंट की बात कर रहा हूं, 35 आ रही थी, वो भी वहां ढंग से टाइप नहीं कर पाए। उनका 5 मिनट का और गेम था, आपका 15 मिनट का टाइपिंग है। तो आप यहां से 40 की स्पीड लेकर जाएंगे, तब जाकर आप 20 की स्पीड को कवर कर पाएंगे, क्योंकि वहां पर प्रेशर इतना ज्यादा होता है। और दोस्तों, अभी रिजल्ट से पहले हम लोगों ने फीस में थोड़ी कमी कर रखी है। जैसे रिजल्ट आ जाएगा तो फीस बढ़ जाएगी। फीस हमारे सिस्टम के अकॉर्डिंग होती है, फीस हम जितनी आपको व्यवस्था देते हैं उसके अकॉर्डिंग होती है। तो दोस्तों, फीस के बारे में जानकारी चाहिए, हमारे सिस्टम के बारे में जानकारी चाहिए, या आपको किसी भी प्रकार की टाइपिंग में समस्या आ रही है, तो आइए एकलव्य कंप्यूटर, मैं आपको निश्चित सफलता के लिए तैयार कर दूंगा। अगर आप अपने माता पिता का सपना पूरा करना चाहते हैं, अगर आप सरकारी नौकरी लगना चाहते हैं और उसमें टाइपिंग आपकी बाधा बन रही है, तो मैं प्रभात वालिया आपका मेंटोर एकलव्य कंप्यूटर में आपकी पूर्ण रूप से सहायता करने की कोशिश करूंगा। नोटिस जो हाईकोर्ट का आया था उसकी एक बार पुनः चर्चा करके इस सेशन को एंड कर देता हूं। चर्चा में क्या कहा जा रहा है? हाई कोर्ट ने कुछ कैंडिडेट को अंदर कर लिया है, कुछ कैंडिडेट को बाहर कर दिया और एसटी की कट ऑफ में चेंज कर दिया है। एसटी केवल वुमेन की। क्या क्या किया है? यानी कुछ कैंडिडेट, यानी लगभग 25 स्टूडेंट क्या हुए हैं? इन हुए हैं। लगभग इतने ही स्टूडेंट क्या हुए हैं? आउट हुए हैं। प्लस एससी की जो कट ऑफ है, एसटी सॉरी मैं बोल गया था, एससी की जो कट ऑफ है वुमेन की, वो पहले 62 हुआ करती थी, अब उसे कितना मानना है? 64। तो यहां से भी कुछ इंपैक्ट पड़ा है। इस सेशन में इतना ही दोस्तों। मैं आप सभी लोगों को इस कामयाबी बैच के लिए सादर आमंत्रित कर रहा हूं। आपको
कमेंट करके बताना है और क्या क्या जानकारी के वीडियोज आपको चाहिए। प्लस अगर आपका कोई दोस्त टाइपिंग से संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहा है, चाहे वो एलडीसी का एग्जाम हो, चाहे वो सूचना सहायक का हो, अभी बिजली बोर्ड में भी सूचना सहायक की वैकेंसी आने वाली है, उनके लिए भी तैयारी कर रहा हो, टाइपिंग चाहिए, तो एकलव्य कंप्यूटर का एड्रेस और ये वीडियो शेयर कर देना। थैंक यू, धन्यवाद।